Let's just quickly unbox what I got for my birthday and basically this is the part 2. तो उस टाइम पे मैं ना थोड़ी सी इमोशनल हो गई थी बिकॉज वन ऑफ माई फ्रेंड गिफ्टेड मी द मरुचा ब्यूटी ब्लश जो कि मुझे चाहिए था काफ़ी टाइम से एंड देन वी हैव दिस वॉल ग्रिड एंड या दिस इज सो एस्थेटिक एंड आई रियली लव दिस देन वी हैव दिस क्यूट सा पिंक सा बैग। तो इस टाइम मैं ना पिंक पगलू बन चुकी हूँ तो इसीलिए मेरी सभी फ्रेंड्स ने मुझे पिंक थिंग्स दी थी। तो सबसे पहले वी हैव दिस कैंडल एंड देन वी हैव रोजेस जो कि मेरी फ्रेंड ने टिश्यू पेपर से बनाए हुए थे एंड देन वी हैव दिस क्लचर एंड दिस इज वन ऑफ माई फेवरेट थिंग दैट शी मेड अ हैंड रिटन कार्ड फॉर मी। सो या दैट इज इट। सब्सक्राइब फॉर मोर। ओके बाय।